नमस्कार। हम तीनों थ्री नाइस मैन 14 अगस्त और 15 अगस्त हमारा एनिवर्सरी सेलिब्रेशन सेमिनार है एकेडमी का। और उस सेमिनार में हम लोग हर एक जन एक एक रेमेडी लेंगे और द वाइज मैन सुनील घोड़के सोमवार को 15 अगस्त एक बहुत ही खूबसूरत रेमेडी लेंगे और तो इस सेमिनार के लिए रजिस्टर करिए, जल्दी करिए, दौड़िए फटाफट। अभी एक ही हफ्ता बाकी। यहाँ पे नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दिए हुए हैं। इस बार 2 लिंक है, मतलब समझो आपको नेटवर्क की वजह से एक लिंक अगर चलता नहीं है तो आप दूसरा लिंक यूज कर सकते हो। जल्दी से जल्दी रजिस्टर करो क्योंकि लिमिटेड सीट्स है। जो ऑनलाइन वेबिनार का प्लेटफॉर्म है उसमें लिमिटेड सीट्स है, तो मिस ना करें, जल्दी से जल्दी करें। और अभी 10 तारीख से लेट फीस भी अप्लाई हो जाएगी, तो अवॉइड करो, लेट फी अवॉइड करने के लिए जल्दी से जल्दी रजिस्टर करो। और क्या बोल रहा था? 14 तारीख को हाईलाइट ऑफ द सेमिनार, 14 तारीख को 2 पॉलीक्रिस्ट रेमेडीज होंगी, उनके बारे में इन डेप्थ डिस्क्राइब करेंगे हम लोग विद केसेस, जिससे कि इमीडिएटली डायरेक्टली आप अपने क्लिनिक में यूज कर सके। एक चीज। सेकंड चीज, देयर विल बी अ वेरी रेयर रेमेडी, नॉट रेयर, इट्स अ न्यू रेमेडी दैट वी आर इंट्रोड्यूसिंग, जो कि पहले कभी यूज नहीं करी गई है। बहुत कम, रेयरली यूज करी गई है, लेकिन बहुत कॉमन है वो। और इस सेशन के बाद आपके बहुत केसेस जो स्टक केसेस है ना, वो उसकी वजह से आप आसानी से निकाल पाएंगे। और शनिवार को संडे को 14th है, संडे को 14th V3 नाइस मैन आर कमिंग 9:30 सुबह। और वो केसेस देखने के बाद में आपके मन से आवाज आएगी, अरे यार ये तो कल ही आया था, अरे इसको ये देना चाहिए था, पिछले हफ्ते में 2-3 ऐसे आए थे। इन दोनों को पता नहीं, लेकिन मेरी रेमेडी से आपको ऐसे जरूर लगेगा। तो जल्दी से जल्दी रजिस्टर करो, मिस नहीं करो, बहुत ही एंजॉय करने वाले हो आप। 14 संडे को सुबह सेशन चालू हो जाएगा जिसमें हम तीनों रहेंगे और बहुत मजा करेंगे शाम तक। जब तक आप लोगों में एनर्जी रहेगी तब तक हम शेयर करते रहेंगे। और दूसरे दिन 3 आवर्स का सेशन होगा जिसमें सेलिब्रेशन होगा, HHF एकेडमी का एनिवर्सरी जो है उसका सेलिब्रेशन होगा, मजे करेंगे। उसके बाद सुनील सर का इन डेप्थ पावर पैक सेशन होगा, ठीक है, वो भी बहुत इंटरेस्टिंग और वो एक ऐसी रेमेडी है जो कि हम लोग मिस करते रहते हैं, और जैसे ही वो आप पढ़ेंगे उस फिर से आप आवाज आएगी, अरे यार ये तो परसों ही आया। ये खासियत है हमारे सेशंस की, इतने सारे पेशेंट्स मिस कर गए। यस, HHF के वेबिनार्स की, सेशंस की, सेमिनार्स की ये खासियत होती है ना कि हम लोग ऐसे केसेस दिखाते हैं ना जो कि है ना आपको रेप्लिकेट करने में आसानी होगी, तो ही तो आप वेरीफाई कर पाएंगे, उसको एक्सपीरियंस कर पाएंगे। एक छोटा सा हिंट दे देता हूँ कि आप कार्सिनोसिन देते थक गए, नहीं काम कर रही है, अरे यार ये तो वही रेमेडी। फिर मिलते हैं 14 15 सुबह 9:30 बजे। मस्त नहा धो के पाउडर वाटर लगा के आ जाना। क्या करना है, क्या मैं क्या बोलूँगा उसमें देखो, पहले कुछ कर सकते हैं, क्या लेक्चर ले सकते हैं, मतलब वो आज कर सकते हैं। आज क्या से आज कुछ तो बोलो यार, सामने चालू हो गया, रिकॉर्डिंग चालू है क्या? नहीं, वो लिंक हो रहा है, मतलब 1 मिनट चेक करता हूँ मैं। हाँ, रिकॉर्डिंग तो चालू है, तो क्या क्या बोलना क्या है आज? नमस्कार तो बोलो। हाँ नमस्कार। हाँ, हेलो, नमस्कार। नमस्ते। नमस्कार दोस्तों, ये थोड़ा सा एक्टिंग कर रहे हैं दोनों, मैं नहीं। आज की रेमेडी ऐसी है जो आपके सामने ऐसी प्रेजेंट होती है। आज की रेमेडी है आज? नहीं, हाँ, आज रेमेडी है। अच्छा, प्लीज। हाँ, क्योंकि ये दोनों को बस आप ऑब्जर्व करो, बात मैं ही करूँगा। हाँ, तो आज की रेमेडी, आज हम एक रेमेडी लेंगे, बहुत एक रेमेडी डिस्क्राइब करेंगे जो मेरे ख्याल से कौन सा रेमेडी। हाँ, मैं वही बोल रहा था, वापस वही थोड़ा रुक जाओ, पढ़ लें दो। आज की रेमेडी है बराटका। जो आपके सामने ऐसे ही प्रेजेंट होती है, मतलब
होता यूँ है कि आपके सामने ऐसे चलते फिरते कई सारे एग्जाम्पल्स हैं, आपके रिश्तेदारों में हैं, आपके क्लिनिक में आते हैं, आपके आजू बाजू में आपको कई बार दिखते हैं, आपके पेशेंट्स में दिखते हैं, आपके आजू बाजू के लोगों में दिखते हैं। लेकिन आपके पास वो नज़रिया हो, आपको वो समझने का आइडिया हो, तो आपको समझ में आता है कि इसे कैसे पहचाना जाता है। तो आज हम बात करेंगे बी फॉर बराइटा द कार। तो चालू करने के पहले जो सबसे बड़ी भ्रांति है बराइटा को लेकर के, वो थोड़ा सा तोड़ने की कोशिश करते हैं। तो बराइटा को बेवकूफ़ समझा जाता है। एक्चुअली वो बेवकूफ़ नहीं है, मंद बुद्धि नहीं है। मंद बुद्धि में ऐसी दवाएं हैं जो कि चीज़ों को बिल्कुल समझ ही नहीं सकती। हाँ, बराइटा कार एक स्पेसिफिक डायमेंशन में इंटेलिजेंट बंदा होता है। अगर आप रूब्रिक्स देखेंगे तो उसमें आपको इंटेलेक्चुअल मिलेगा। तो बराइटा कार्प को पहचानना थोड़ा सा मुश्किल तब होगा जब बराइटा कार्प थोड़ा सा आपसे कम्युनिकेटिव होगा, आपके साथ में कंफर्टेबल है, बातचीत करेगा। एक पर्टिकुलर सिलेबस की चीज़ें अगर आप उससे पूछ रहे हो तो वो सब बताएगा। 2 का पहाड़ा सुनाओ, 2 का 2, 2 दूनी 4, 2 तीन 6, 2 को 12, है ना। हाँ, अभी आप उसको बोलो कि 2 को 5 बार जोड़ो, कितना आएगा? तो 2 2 2 2 2 4 2 2 6 2 5 10। हाँ, 2 पंचे 10। फिर वैसे ही आएगा, उसी लाइन से आएगा। उसी लाइन से आएगा। अभी आपको समझ में आया कि 2 पंचे 10 अभी उसने पहाड़ा सुनाया था, लेकिन अगर आपने उसी क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा के पूछा तो पहले तो उसका थोड़ा सा तो ये जो थोड़ा सा मुंह खुलता है ना, बराइटा कार्प इज एन इडियोटिक रेमेडी कहा जाता है। लेकिन जिस तरीके से एक ये भ्रांति कहेंगे कि उसको बेवकूफ़ी समझा जाता है, ऐसा नहीं है। तो इसीलिए कई बार बराइटा कार्प उनसे क्लिनिक में इसलिए छूट जाते हैं, अरे वो तो सही जवाब दे रहा है। तो ये फिजिशियन की सेंसिटिविटी होनी चाहिए कि वो थोड़ा सा घुमा करके प्रश्न करे। कोई बच्चा हो या कोई एडल्ट हो, तो उसे थोड़ा सा भी घुमा करके सिलेबस से थोड़ा सा हट करके भी क्वेश्चन करेंगे, तब उसका जो एम्बेरसमेंट है, उसकी जो झिझक है, वो बाहर निकल करके आती है। और आपको लगेगा अरे यार मैंने ऐसा कौन सा प्रश्न इससे कर दिया है, वही चीज़ तो पूछी है। अभी देखो आपके पास में, मैं क्लिनिक में कैसे दिखेगा ये बता रहा हूँ। आपके पास आके वो पढ़ा ही पड़ता है कि सर मैं नॉनवेज नहीं खाता, सर मैं रोज 2 लीटर पानी पीता हूँ और मेरे को मोशन कड़क होता है और वहाँ पर से फट करके खून आता है और मेरे को मोशन बहुत तकलीफ होता है, सर मेरे को बहुत दर्द होता है। तो इसको लेकर आपको टेंशन क्या होती है? तो ये सवाल हो कुछ नहीं, सर मैं नॉनवेज बिल्कुल नहीं खाता। हाँ, फिर से मैं पानी टेंशन। 2 लीटर पीता हूँ, मोशन कड़क होता है, उसकी वजह से फटता है और फिर खून आता है और बहुत दर्द होता है सर। मैं बोला अरे लेकिन इसको लेके आपके मन में चिंता क्या आती है? मन में मतलब सर पहले कैसा होता है ना, मोशन जो ना वो कड़क होता है और फिर उसकी वजह से डाइजेशन ये होता है, खराब होता है, थोड़ा पेट गैस्ट्रिक हो जाता है थोड़ा। तो तीसरी बार भी ये इसने छोड़ा नहीं, उसको फिर से पूछा। नहीं, मैंने पूछा आपको टेंशन क्या होता है, इसको लेके तो कंसर्न क्या है आपको? तो अभी इसको समझ में आ गया कि कुछ तो गड़बड़ है। तो ये आपकी आंखों में ऐसे ब्लैंक दिखे, बीवी की तरह दिखे। बीवी की तरह क्या टेंशन क्या है? समझे? तो टेंशन बीवी की तरफ देखा तो मदर के लिए वो बीवी उसकी उस वक्त मदर बन जाती है, क्योंकि उसका मदर से अटैचमेंट बहुत होता है, मदर ही उसकी केयर करने वाली होती है। कैसा है ना, राव मास्टर थे, राव मास्टर और हम लोग एक बार रात को सेमिनार से आ रहे थे और कोई केस चल रहा था, कोई केस की बात कर रहे थे। तो एक बच्ची थी जिसकी डेवलपमेंट बॉडी की हो ही नहीं रही थी, तो वो मेडिसिन के लिए थी। तो बोले क्या? तो बोले उसको जो उसकी माँ है, नानी के पास, माँ की माँ जैसे पैदा हुई वो नानी के पास दी गई और वो नानी के पास रखी गई और तब से नानी के पास ही है। तो सर ने बोला ये ओवर प्रोटेक्टेड बेबी है, ये कभी ग्रो नहीं होगी, उसको बराइटा कर दो। मैं बोला अरे सर क्या, हमारे मास्टर बहुत पहुंचे थे, सटाक से पहुंच जाते थे। मैं बोला ओवर प्रोटेक्टेड है, आपको कैसे मालूम? बोला जमाई का बच्चा वो बहुत कीमती होता है, पराये का बच्चा है भैया, अपना बच्चा हो तो उसको पीट कूट के कर देंगे सही, लेकिन जब जमाई का बच्चा है तो उसे बहुत संभाला जाता है। अरे गिर न जा, अरे संभाल उसको, अरे पकड़ उसको, अरे उठा उसको, अरे तू मत जा, तू रुक जा, तू कहाँ जा रहा है, तू बैठ। तो इसीलिए एनवायरनमेंट रिस्पॉन्सिबल होता है
अपने रिफ्लेक्सेस के लिए। तो कई बार एनवायरनमेंट बच्चों को बराटा कार्ब, सैलिशिया, कैलकेरिया कार्ब बना देता है। ये 3 जन है, एलिमेंट फ्रॉम प्रोटेक्शन, ओवर प्रोटेक्शन बाय पेरेंट, पेरेंटल ओवर प्रोटेक्शन, ऐसा कुछ रूप पेरेंटल प्रोटेक्शन एक्सेसिव। एक्सेसिव, हाँ करेक्ट। तो मैं ये नहीं कहता जो प्रोटेक्टेड, एक्सेसिव प्रोटेक्टेड बच्चे हैं सबके सब बराटा कार्ब बनते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, लेकिन ये कारणीभूत होता है उसे बराटा कार्ब बनाने में। तो ऐसे एक केस आपके साथ में शेयर करता हूँ। एक कपल आया मेरे पास में एक बच्चे को लेकर के, मैंने उससे पहाड़ा ही पूछा था। टेबल सुना बेटा है 2 2 1 2 2 4 है ना, 2 2 1, हाँ बराबर। अब मैं पराठा खाऊं। और लगा हुआ है ये ऐसे एनर्जी ऐसे काम करती है। तो वैसा ही एनर्जी भी आ जाता है। सुना उसने बहुत अच्छा, वेरी गुड वेरी गुड। तो मुझे कुछ लगा ऐसा कि बच्चों से आप इधर उधर के थोड़े से प्रश्न करिए, बच्चों के साथ में मस्करी करिए, थोड़ा बच्चों के जैसे बच्चे बन जाइए। बिल्कुल, तो केस टेकिंग के टाइम में मजा आता है। हाँ एंड बच्चे आर वेरी इनोसेंट, यू कैन सी व्हाट इज हैपनिंग ऑन देयर फेस। तो ये जब मैंने पूछा कि व्हेन यू ऐड 2 5 टाइम्स हाउ मच इज इट, उसकी एज रही होगी तकरीबन 8 या 9 साल की। तो एडिशन वगैरह उनको थोड़ा सा समझाया गया होगा। तो he got very confused and he looked at his mother. एक बात कर रहा है, He literally looked at her. हाँ हल्का सा माउथ उसका, so the माउथ का जो खुला होता है ना, this is a gesture of some sort of idiocy or the और confusion। confusion। आंखों में confusion है। ये एम्बैरेसमेंट आपको दिखता है, एम्बैरेसमेंट उसके चेहरे पे दिखता है कि अब मैं क्या बोलूं, क्योंकि अभी सिलेबस से हट के बात होगी, लेकिन बात वही है। अभी जो मेन बात है मैंने बताई नहीं आपको। मेन बात क्या हुई, उस बच्चे को टॉन्सिल्स, रिकरेंट कफ एंड कोल्ड, ये सारी चीज़ें चलती थी उसको, और वो शायद उसको सुनना भी कम हो गया था, टॉन्सिल्स इतने ज़्यादा सूज गए थे, तो यूस्टेकिन ट्यूब में इन्फ्लेमेशन बहुत ज़्यादा हो गया था। तो 3 months में बच्चा गॉट रिकवर्ड कम्प्लीटली, और उसके रिफ्लेक्सेस में भी चेंजेस दिख रहे थे, ही इज़ मोर अलर्ट एंड ऑल। तो उनके पापा चौथे मंथ में आए फिर से दवा लेने के लिए। मैंने कहा अभी तो पहले से बेहतर है, ठीक है 1 महीना और दवा दे के देखते हैं। 5वें मंथ फिर से आ गए। तो मैंने कहा मैं सोच रहा हूँ कि ये आ क्यों रहे हो, अभी देना काहे के लिए? अब ये देना मेडिसिन किस लिए, क्योंकि वो तो ठीक हो चुका है। लेकिन फिर भी मैंने दिया। 6ठे मंथ फिर से आ गए हो, हरिओम। तब मेरी घंटी बजी, और घंटी क्या थी, वो उनके फादर भी बराटा कार्ब, कंजेनिटल डिफॉर्मिटी। तो फादर बराटा कार्ब कैसे थे, क्योंकि बच्चा ठीक हो चुका है, फिर भी ये जो एक रूटीन में चीजें चल रही थी ना, कि जब तक डॉक्टर नहीं बोलेगा तब तक मैं नहीं करूँगा, है ना। तो बराटा कार्ब इसी तरीके से चलता रहता है, इसी तरीके से लाइफ में ईज रहता है उसके, कि लीक से हट करके कुछ भी नहीं करना है, नहीं तो लेने के देने पड़ जाएंगे। ठीक है, ये बेसिक फीलिंग है बराटा कार्ब की। तो उनके फादर को फिर मैंने बोला कि अभी तो बच्चा ठीक हो गया, तो अभी आपको आने की जरूरत नहीं, सो आई हैड टू लिटरली स्टॉप हिम, डोंट कम, बच्चा ठीक हो गया है। तो फादर भी बराटा कार्ब थे। तो हो सकता है कि ये जिसको हम जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन बोलते हैं, हालांकि इन्वायरमेंट का बहुत बड़ा इम्पैक्ट बच्चे के ऊपर पड़ता है, हम लोग के ऊपर पड़ता है बिल्कुल, लेकिन जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन भी कुछ हद तक थोड़ा सा सही है, लेकिन इन्वायरमेंट का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि जीन्स में भी परिवर्तन लाए जा सकते हैं अगर इन्वायरमेंट को चेंज कर दिया जाए। दिस इज साइंटिफिकली प्रूवन। आप एक बुक पढ़ सकते हैं ब्रूस लिप्टन की, बायोलॉजी ऑफ बिलीफ, जिसमें कि बिलीफ और एनवायरनमेंट, ये दोनों चीज़ें किस तरीके से ह्यूमन बिहेवियर को, ह्यूमन साइकी को चेंज कर सकते हैं। दैट इज अमेजिंग बुक। एग्जैक्टली। यस, केस के लिए केस बताएगा। केस तो बताएंगे। ये इसी बात को लेके ये था ना कि वो मॉम या डैड वो थोड़े से डल है इंटेलेक्चुअली। अब इसमें इसलिए से हम लोग बोले केस बताओ, ये इसके दिमाग में जो भरा पहले वही बोलेगा। हाँ, नहीं उसी पॉइंट को मैं क्लियर कर रहा हूँ थोड़ा, कि वो डल है तो बच्चा डल जेनेटिकली होगा ऐसा भी नहीं है। क्या होता है ना, बच्चा जब बड़ा होता है ना, तो वो आजू बाजू की एनर्जी से, इंटरैक्शन से, लोगों से सीखता है। आजू बाजू में जो भी सराउंडिंग में जो भी घटित हो रहा है ना, उससे सीखता है। जैसे सल्फर के मॉम डैड है जो कि जिनको
अध्यात्म की बुक पढ़ने की आदत है, रामायण महाभारत पढ़ रहे हैं तो बच्चा जरूर पढ़ेगा वो भी, और बहुत जल्दी पिकअप करेगा और सल्फर ही बनेगा। या फिर समझो कोई और रेमेडी है पेरेंट्स की, लेकिन उनको पढ़ने की आदत है या फिर पूजा पाठ की आदत है, तो बच्चा वहां से वो चीजें सीखेगा। तो ऐसे ही बराटा में क्या होता है ना कि वो उसको एक्सपोजर मिलता नहीं है, या तो उसको बहुत देखो बच्चे को काफी बड़ा हो गया है और उसको कभी नीचे सब्जी लाने के लिए भेजा ही नहीं, या समझो बिस्किट लाने के लिए भेजा ही नहीं, तो उसको काउंटिंग कैसे आएगा? या तो उसको कभी पूछा नहीं बेटा तुम्हें कौन सी कॉमिक्स पसंद है, या बेटा तुम्हें आपको कौन से कलर के कपड़े पसंद है, चलो मेरे साथ में आप चॉइस करना। सो यू गिव हिम सम चांस सो दैट ही ओपन्स अप। लेकिन वैसा दिया गया नहीं, जो ला करके दे दिया गया। जैसे ये मत पहनो, इससे तेरे बदन में खुजली हो जाएगी, ये प्लास्टिक वाला जैसा है, ये कॉटन लो, ये सही है। ठीक है, ठीक। तो एक एग्जांपल मैं पहले देता हूँ आपको। अभी मैं किसी कंट्री को कुछ ऐसे ये नाम नहीं देना चाहता हूँ, लेकिन एक अफ्रीकन कंट्री में हम लोग गए थे। तो वहाँ पे क्या हुआ ना, हमको वहाँ पे जाने के बाद वहाँ का सिम कार्ड खरीदना था। तो हमने वहाँ पे पूछताछ करके पता चला कि वहाँ पे एक शॉपिंग मॉल था जो कि जिसके ओनर थे वो इंडियन थे। और लेकिन वहाँ पे काम करने वाले वहाँ के लोकल लोग थे। कुछ लोग होंगे वहाँ पे जो जैसे होते ना स्वीपर वगैरह, ऐसे जो काम यहाँ पे कुछ सामान लेके आने, जहाँ मेड्स टाइप वैसे हो रहे थे। तो उनको पूछा हमने कि ऐसा ऐसा है, तो उन्होंने बोला कि जो ओनर था उन्होंने बोला अच्छा आपको सिम कार्ड चाहिए, डरो नहीं, ये रोड के उस तरफ ही एक है, वो मैं आपको दे देता हूँ। मतलब उसके साथ थोड़ा दोस्ती हो गया। तो उनको मैंने वहाँ पे कैश दे दी। तो अभी एग्जैक्टली मुझे अमाउंट याद नहीं, क्योंकि उनकी करेंसी बहुत बड़ी होती है। तो मैं अपनी करेंसी में आपको एग्जांपल देता हूँ कि क्या हुआ था कि समझो वो 500 का समझो वो सिम कार्ड मिल रहा है। तो हमने 500 उसको दिया और उसने भी उस बंदे को दिया, बोला कि वहाँ पे जाओ, बोलो 500 का दे दो करके। और उसने बताया कि अगर वो बोलते हैं 600 700 तो लेना नहीं है, हाँ तो आ जाओ। तो उसने मुझे बताया कि हो सकता है कि वो थोड़ा महंगा बेचे, तो आप है ना यहाँ से नहीं लो, कहीं और से मैं आपको बताता हूँ वहाँ से ले लो। तो थोड़ी देर के बाद है ना वो बंदा ऐसे ही था, ऐसे दिख रहा था जैसे उसको कुछ एग्जाम देनी है ऐसा। तो उसने लिया और चला गया, और बाद में वापस आया, पैसे सारे लेके आया। तो उसने उसकी लैंग्वेज में उन्होंने बात करी, और खास ये बात थी कि जो ओनर था वो वहाँ की लैंग्वेज सीख गया था पूरी तरह, काफी सालों से था। हमें समझ भी नहीं आ रहा था। तो वो ऐसे दिख रहा है और बात कर रहा है, और ऐसे किया, उसने पैसा दे दिया। तो हमें समझ में आया कि वो ओनर उसको डांट रहा है, और उसको बोला जा चला जा। तो हमने बोला क्या हुआ? तो उसने ऐसे बोला क्या सर क्या बताने का इनका। बोला क्या हुआ? बोला सर उसको बताया था ना कि 500 से ज़्यादा रहेगा तो लेके नहीं आना। तो उसने ना वहाँ पे गया, तो उसने बोला 400 का है। तो इसने बोला नहीं चाहिए, लेके पैसे लेके वापस आ गया। बोला 400 का नहीं चाहिए, 500 का ही रहेगा तो। और ये बड़ा बंदा। तो इसमें क्या होता है ना, ये काफ़ी सारी चीज़ें होती है ऐसे ना। बहुत सारे एग्जाम्पल आप देखोगे, कुछ लोग है ना काउंटिंग का कंफ्यूजन रहता है ना, तो सामने पैसे देंगे ना तो पूरे खोल के देंगे कि आप बताओ कितना हुआ कितना हुआ, मतलब आप देखो क्या रहा है। उनका हिम्मत नहीं होती। कुछ लोग ऐसे होते हैं ना जो उनके साथ कुछ क्वेश्चन पूछो, इंटेलेक्चुअल क्वेश्चन पूछो ना, तो हंसी में टाल देते हो, क्योंकि उनको पता है कि वो एग्जैक्ट जवाब नहीं दे पाएंगे। करेक्ट। या फिर कुछ लोग होते हैं ना जो जैसे आपके दोस्तों में या कहीं पे भी आपसे इंटरेक्ट कर रहे हैं ना, वो सिंपल क्वेश्चंस हमेशा ना, उनका जो कॉन्वर्जेशन का तरीका होता है ना, वो सिंपल क्वेश्चन सिंपल आंसर, जैसे हाँ हो गया खाना हो गया, हाँ योगेश खाना हो गया, अच्छा क्या था, दाल सब्जी, अच्छा डेली वही क्वेश्चन होगा, डेली वही क्वेश्चन। हाँ मौसम कैसे, बारिश हुआ वहाँ पे, बारिश, अच्छा कुछ अलग नहीं पूछेंगे। अगर उनको कुछ अलग पूछा क्वेश्चन तो कंफ्यूज हो जाएंगे और अनकंफर्टेबल हो जाएंगे। क्लिनिक में पेशेंट भी उसके बीमारी को लेके जवाब याद करके आता है, वही सवालों के जवाब दिए जाएंगे। वो छोड़ के कुछ दूसरा सवाल पूछेगा कि लाइफ में टेंशन क्या है, लाइफ ये क्या होता है, ये कैसे, इससे लिंक कैसे, अरे क्या चाहिए कौन जैसा, तो ऐसा हो। तो इसके वजह से ये जो फॉर्मेट वाला चीज है ना, ये फॉर्मेट वाला कई बार आपको लगेगा कि यार बराटा तो डम होता है, तो आईएएस नहीं बन सकता, वो पीसीएस नहीं बन सकता, या हाई पोस्ट में नहीं जा सकता। ऐसा नहीं है। वो अपनी रूटीन की चीजें या अपने दायरे की चीजें डेली वाली उसी तरीके से जिंदगी भर करता रहता है, अच्छे से करते रहते हैं। उसकी एग्जांपल देता हूँ। मेरी एक रिलेटिव है, वो केएम हॉस्पिटल में ऑपरेशन थिएटर की सबसे बेस्ट नर्स है, बेस्ट नर्स। और जो कोई सर्जन आएगा ना वही चाहिए। मेरे रिलेटिव जो थी ना वही चाहिए।
और इसमें उसका ऑपरेशन थिएटर, सर कौन सा ऑपरेशन है? अपेंडिक्स। तो उसने ट्रॉली थर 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 सब ट्रॉली लगा देना है। यस, उससे रिलेटेड हाँ। सारी चीजें। और फिर वो सर्जन करेगा, खट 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 ऑपरेशन हो गया, इससे पूछेगा क्लोज करो, रुको सर मेरा एक क्लिप नहीं है इधर, गलत क्लिप लाओ, बंद नहीं करने का। हाँ मेरा एक क्लिप किधर गया, इधर का। तो फिर वो बोले धुर तो कहाँ, हाँ इधर क्लिप है, हाँ आगे 3 आगे 4 आगे, हाँ अभी ठीक है करो क्लोज। जब तक कि ये नहीं बोलेगी तब तक वो क्लोज नहीं करता। करेक्ट। इतनी जबरदस्त, कोई बोले अरे माँ कसम क्या टैलेंटेड है, इतने सारे ऑपरेशन, हर ऑपरेशन के लिए ट्रॉली में क्या लगता है उसको पूरा जवानी याद है, पूरा मतलब पूरी जिंदगी उसने केएम में ये करी और ऑपरेशन थिएटर की नर्स ही रही। जैसे उसकी सीनियरिटी बढ़ी, 40s की हुई, तो उसको प्रमोशन मिल गया, बोले मेट्रन बनाएंगे आपको। तो वो बोले मेट्रन यानी क्या करना पड़ेगा? तो बोले कुछ नहीं, बाकी सब नर्स लोगों की ड्यूटी लगाना पड़ेगा, और कौन आया कौन नहीं आया उसका ड्यूटी लगा, और कौन नहीं आया उसको वहां पर शिफ्ट करना पड़ेगा। तो बोला अरे बाप रे, ये नहीं मैं नहीं करेगी, ये मैं नहीं करेगी। तो वो बोले अरे ले ले, प्रमोशन है तो मेट्रन बन जाएगी सबकी। नहीं नहीं नहीं, अपना ऑपरेशन थिएटर सही है। और जिंदगी भर वहीं पर रिटायर हुई, उसको प्रमोशन मिल भी रहा था, लिया नहीं। बोले अरे तेरी पगार 2000 से बढ़ जाएगी, बोले नहीं चाहिए। ये लोग उसी पोजीशन पे, उसी कंपनी में, उसी पगार में जिंदगी भर करते रहते हैं। उनको पता है क्या और कहीं कंपनी चेंज करे, आजकल का जमाना ऐसा है फटाफट सब लोग चेंज करते हैं, लेकिन ये चेंज नहीं करता। पता नहीं उस कंपनी में जाके साला क्या वो अपने को जमेगा नहीं जमेगा, क्या पता और कौन कैसा होगा। यहाँ पर बॉस प्रोटेक्टिंग है, करेक्ट, बोलता है कि अरे नहीं ठीक है, कोई बात नहीं हुआ ना, कोई बात नहीं कर और लेते। यहाँ पे वो सेटल्ड है, यहाँ पे हाँ। जो काम आता है उसको वो अच्छे से आता है, हाँ। तो लोग इज्जत भी करते हैं। हाँ। थोड़ा सा हट जाएंगे तो पता नहीं सबके मतलब पोल खुल जाएगी, हाँ। कुछ कर नहीं पाएंगे। ये लोग है ना रूटीनिस्ट होते हैं, और जो सबसे मोनोटोनस काम होता है लाइफ में, जो कोई और वही इंसान करना बोर हो पसंद जाएगा, हफ्ते भर में बोर हो जाएगा। तो सारे आपके केसेस ऐसे होंगे, क्लर्क जो होते हैं ना, सेम चीजें रट्टा मार के वही करना है, वही टाइपिंग करनी है, वही एक्सेल शीट्स भरनी है, वही डॉक्यूमेंट्स भरनी है, जिंदगी भर वही करना है। तो इनके ना प्रमोशन तो होते नहीं है, और वो होते उस तो काम से लेट बोर होते भी नहीं हैं, बोर नहीं होते। वही उसी में उनकी सिक्योरिटी है। जैसे मेरे पास एक पेशेंट था, वो भी उसको अच्छा खासा मेरे ख्याल से गवर्नमेंट जॉब था उसको, लेकिन उसको पूछा क्या करते हो आप, तो वही चीज रिपीट कर रहा था, स्लो आंसर कर रहा था। मतलब समझ में आ रहा था कि ये मतलब उसका जो स्मार्टनेस बिल्कुल नहीं है, समझ में आ रहा था। तो वो किसी एक प्लांट में पेंटिंग का काम करता था, वहाँ पे जो प्रोडक्ट उनके आते थे उसको पेंट करना, मतलब सेम पेंट करना, और उसके ऊपर जो नाम का स्टैम्प होता है ना कलर वाला, वो मारना। उसको पूछा कि आपने मतलब कब से कर रहे हो? तो वही सर मैंने मतलब कुछ 24-25 साल का था तब से चालू हो गया, अभी रिटायर हो गया। अच्छा रिटायर कब हुए? 4-5 साल हो गए रिटायर हो गया। तो क्या आपका पोजीशन क्या था? सर वही पेंटर का। अच्छा, तो फिर बाद में इतने साल से सेम काम कर रहे थे? हाँ सर, मतलब वो काम सर कोई और है नहीं उसके लिए, कोई और करता नहीं, मतलब जैसे ये एक्सपर्ट है उसमें, कोई और किसी को मिलेगा ही नहीं। तो बोला अच्छा तो रिटायर हो गया? हाँ सर रिटायर हो गया। तो अभी क्या करते हो? वही करता हूँ। मैं कंफ्यूज, अरे अभी भी वही करता हूँ? क्या वही करते हो? बोले पेंटिंग का काम करता हूँ। तो मतलब रिटायर हो गया ना, तो कैसे करते हो? बोले हाँ मतलब उस वक्त सर वो कंपनी में था ना, तो फिर से वही बताया। तो वो कंपनी में था, 24 साल का था ना, तब से सर मैं रिटायरमेंट तक वही कर रहा था। हाँ तो आप क्या कर रहे हो? अब भी मैं पेंटिंग का काम करता हूँ। बोला अरे लेकिन आप कैसे करते हो रिटायरमेंट के बाद? घर पर नहीं, वो क्या सर काम, जो घर में बैठता हूँ ना, तो मेरा पहचान के लोग है ना, तो उनका फिर पेंटिंग का काम करता हूँ। फिर अभी भी वही काम करते हैं? हाँ वही काम करता हूँ। तो ये इस तरीके से मतलब वो आपको भी ना कंफ्यूज कर देंगे पूरी तरह से। तो ये उसके भी क्वेश्चंस ऐसे ही थे, सेम चीज, क्योंकि लाइफ में दूसरा कुछ आता नहीं है, जो सीखा है ना वो अच्छा आता है। लेकिन क्योंकि देखो क्या होता है ना, जिन जो लोग क्यूरियस होते हैं, इंक्विजिटिवनेस होता है जिनमें, उनको है ना कुछ समय एक काम करने के बाद वो बोर हो जाते हैं, एक पोजीशन पे बोर हो जाते हैं। उनको या तो उनको प्रमोशन चाहिए या डोमेन चेंज करके चाहिए, किसी और तरीके का काम चाहिए। लेकिन इन लोगों में वो डेडिकेशन वो अपने आप में लाते हैं, क्योंकि उनको पता है कि मुझे यही आता है और कुछ आएगा नहीं, तो इसको वो हर एक एंगल से अच्छे से करने की कोशिश करते हैं, और वही उनके रग रग में भर जाती चीज, वही चीज करनी है और कुछ करना ही नहीं है जिंदगी भर। करेक्ट। तो उसमें एक्सपर्ट इतने हो जाते हैं कभी कभी कि डॉक्टर कंफ्यूज भी हो सकता है, उनको लगेगा उस डोमेन में वो बहुत अच्छे से बात करेंगे। तो जैसे आलोक ने बताया कि ना एक कोई
इंटेलेक्चुअल डोमेन से भी हो सकते हैं, रेयर, लेकिन बहुत रेयरली होते हैं, ऐसे नहीं है। लेकिन जहाँ पे ना कुछ काम ऐसे होते हैं ना जहाँ पे आपको आपका खुद का बोलते हैं ना डेडिकेशन चाहिए, और रूटीन चीज, मोनोटोनस चीज करने के लिए उतनी आप में शक्ति होनी चाहिए ना, तो इन लोगों में वो होती है। होती इसलिए उस चीजों से अगर कोई डोमेन में फायदा होता है तो वहां पे वो लोग तरक्की करते हैं। जैसे क्लर्क हो, या जैसे ये पेंटिंग का काम बताया, या वही चीज बार बार करनी है, कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो ये लोगों को क्या होता है, बाकी की चीजों में ना, इन लोगों की लाइफ में ना कलरलेस लाइफ होती है, कलरलेस, और एडवेंचर नहीं, रिस्क नहीं लेना है, कोई नई चीज ट्राई भी नहीं करनी है। सेम उसी वक्त उठेंगे, सेम रूटीन जाएगा, वही ट्रेन पकड़ेंगे, वहीं पे उतरेंगे, ऑफिस जाएंगे, ऑफिस से घर आएंगे, ना दोस्तों में मजाक करेंगे, ना एंजॉय करेंगे, कुछ करेंगे, वही चीज फिक्स होगी उनके। इसलिए फैमिली भी बोर हो जाएगी उस चीज से। मैं एक बार, हमारी एक नर्स थी जो वो बहुत बात करने में एकदम जबरदस्त, गाली गलौज एकदम दनादन औरत। वो एक बार उसकी बेटी को लेके आई, 14-15 साल की बेटी, लाइकन प्लैनेट्स, हाथों पे पैरों में कुछ तो यहाँ पर तक आ गया था। आ गई, बोले सर ये देखो इसको, ये इधर हो गया, ये इधर हो गया, अभी देखो सर इधर भी हो गया है। और वो लड़की अपना, हाँ ये सर देखो इधर हो गया इसको। कितने साल की बच्ची? 14-15 साल की है, 15 साल की लड़की है। और मैं देखूं, बोला अच्छा, मैं बोला खुजली आता है? तो बोले ए खुजली आता है तेरे को? तो बोले हाँ खुजली आता है, हाँ खुजली आता है सर, इसको खुजली आती है, देखो तो खुजाते रहती है इसको। हाँ, तो मैं बोला इस ऐसे शरीर पे है ये दाग, काले काले का, लाइकन प्लैनेट्स आप जानते हो कैसे काले काले दाग आते। तो इस तकलीफ की वजह से मैं बोला तुम्हें टेंशन क्या है? मैंने उस लड़की को पूछा, तो माँ चलो हो गया, अरे सर क्या बात करते, कैसा दिखता है वो? क्या अरे क्या जवान लड़की है, ऐसा उसको देखो कैसा दिखता है। और ये मैं बोला माँ जी आप बाहर जाइए। तो वो चली गई। मैं बोला इसको लेके तुम्हें क्या लगता है, खराब दिखता है? देखो कैसे दिखता है। वेरी नाइस आंसर, परफेक्ट, अभी याद कर लिया तुरंत। बोला तेरी फिर बाद में मामा से पूछा कि इसको ये है आपसे, तो इसको कितनी पड़ी होती है कि इसको ठीक करे? बोला अरे सर इसी को तो पड़ी नहीं रहती, उसको क्रीम देती हो, क्रीम लगाती नहीं है, कुछ करती नहीं, फ्लूलस में भी आपको पर्यटक मिलेगा। हाँ। मैं बोला यार 15 साल की लड़की है, 15 साल की लड़की को मैं कैसी दिखती हूँ, उसका कितना चस्का रहता है। अभी एक 4 साल की लड़की आई थी, सफेद टी शर्ट पहना था और ऊपर क्लिप भी सफेद चाहिए। मैं बोला यार ये क्लिप भी सफेद लगा के आई है। बोले वो सर वो ड्रेस निकाले तो फिर वो क्लिप लेके आती है। बोले हाँ ये मैची है। अरे 4 साल की लड़की को अक्ल रहती है, ये 15 साल की हो गई, इसके ना कपड़े सही से है, ना शरीर ना चेहरा, ऐसे बाल बिखरे, ऐसी खड़ी है, लाइकन प्लैनेट्स पूरा ये भर गया यार, कुछ नहीं। मैं बोला अरे ये थोड़ी सी समझने की बात है कि कहाँ पर दिमाग चलना चाहिए, कहाँ पर ये होना चाहिए। बाकी पढ़ाई में अच्छी है, 10वीं में 80% निकाले, ये नहीं कि 10वीं में फेल है। 10वीं में 80% याद करके पाठ करके वो सब लिख के दे दिया आंसर, 80% निकाले, फैंटास्टिक। अभी जैसे बच्चों के केसेस में आप कंफ्यूज हो सकते हैं। इसके पहले हम लोगों ने सैलिशिया लिया था। हाँ। इसमें था कि वो मदर के कान में जाके आंसर देती है, बरेटा कार मम्मी की तरफ देखती है, तो इट्स ऑलमोस्ट सिमिलर। आपको ऐसा लग सकता है कि दोनों दवाइयाँ सेम है। हाँ। लेकिन जब आप पूरा पिक्चर देखने की कोशिश करेंगे, सैलिशिया देख लीजिएगा अगर आपने नहीं देखा है, तो सैलिशिया की जो जिद होती है वो बरेटा कार को बिल्कुल 360 डिग्री पे अलग कर देती है। सैलिशिया को मालूम होता है कि मेरे को सब मालूम है, मैं ये लोग से ज्यादा जानता हूँ। सैलिशिया में क्या है ना, वो जब मम्मा से बात करती है ना तो वो जवाब देती है। हाँ। कान में कुसुर करके, विस्पर करके जवाब बताती, उसको मालूम है, जवाब वही देती है। बराडाकार को वो उधर देखती है जवाब के लिए कि क्या बोलना है। इनसे सैलिशिया को पता है क्यों? क्या क्योंकि है। मम्मी से अटैच्ड है ना।
तो वो मम्मी उसकी पापा भी हो सकते हैं। तो इसीलिए बराटा का क्रेडुलस होता है। क्रेडुलस मतलब जो क्रेडुलस का वीडियो भी आप देख सकते हैं इसके पहले, बहुत जल्दी बात मानने वाला है। सिलिका तो किसी की बात ही नहीं मानता है, सिलिका अपने आप में परफेक्ट है, मुझे पता है चीजें और उसी पे फिक्स रहता है। लेकिन बराटा कार के पास में उत्तर नहीं होता है, तो वो उससे लेता है उत्तर जो उसकी मदर होती है। तो इसीलिए वो उसकी तरफ देख रहा है, मम्मी अब तो बता दो, अब तो मेरी हेल्प कर दो। मतलब बराटा काप में सपोज बच्चा है, उसका नाक थोड़ा सा बह रहा है ना, उसको पता ही नहीं चलेगा वो ऐसा। हाँ ऐसा सिलिशा ऐसा नहीं है। सिलिशा में बराटा काप में क्या होता है ना, इंफॉर्मेशन प्रोसेस करने की ना क्षमता कम है, और सिलिशा में तो इतनी ज्यादा है कि उस सिर्फ टिमिडिटी है, मतलब शर्म है कि उसको क्या लगता है, सिलिशा को क्या लगता है कि वो इतना अच्छे से जानता है, फिर भी उसको लगता है कि ये शायद कम होगा, तो हाँ इससे भी अच्छा होना चाहिए, इससे ज्यादा रिफाइन होना चाहिए, जो मैं बोलूं जिस तरह से मैं प्रेजेंट करूं वो इससे अच्छा होना चाहिए। इसलिए वो इतना मैनिपुलेटिव है, इतना चेंज करता है उसको, और जानबूझ के उस चीज को रोक देता है, सामने आने से रोक देता है। लेकिन जैसा अभी हम लोग बात कर रहे थे, बराटा कार दम नहीं होता है, इसीलिए वो अपना इंप्रेशन भी जमाने की कोशिश करता है कि मैं इस चीज का उत्तर दूं, क्योंकि उसको ये पता होता है, इंटेलिजेंट आदमी को ही पता होता है कि अगर मैंने उत्तर नहीं दिया तो मेरी हंसी उड़ाई जाएगी। हाँ अभी डॉक्टर मेरी तरफ देख रहा है, इसको पता चल गया कि भी मैंने जो उत्तर दिया वो गलत दिया है, या तो मैं नहीं दे पा रहा हूँ। फिर वो एम्बेरसमेंट में जा करके फिर उसको लगता है कि अरे यार, फिर वो मम्मी के पीछे छिपना, फिर उसके बाद में ये लोग मेरी हंसी उड़ाएंगे, ये उसके मन में बहुत चलता रहता है बराटा कार में। दैट शोज कि उसको चीजें पता होती हैं, लेकिन वो दे नहीं पा रहा उसका आंसर। देखो क्या है ना, मतलब आलोक जैसे बोला कि डम नहीं होता, मतलब जैसे वो बड़ा हो जाता है तो उसको डम नहीं बोल सकते, बोलना नहीं चाहिए। ऑल्दो आपको लगेगा कि जैसे ओल्ड एज में भी ना काफी सारे लोग बराटा बन जाते हैं, उनका प्रोसेसिंग कम हो जाता है। उनको आप पूछोगे ना, जैसे कोई होता है ना ओल्ड एज में, उनको पता नहीं चलता है कि यार एसी का बटन कैसे, एसी का रिमोट कैसे यूज करने का, मोबाइल कैसे यूज करने का, ये सारी चीजें उनको समझ में नहीं आती, और वो जल्दी सीख नहीं पाते, नई चीजें सीख नहीं पाते। लेकिन जो सेम चीज है ना, वो उसी में अच्छे से करते रहते हैं, एक चीज वो अच्छे से करते रहते हैं, क्योंकि काफी समय उन्होंने उसमें बिताया होता है ना। तो बच्चों में ना आपको वो लगेगा कि ये डम है, या देखो डम टर्मिनोलॉजी क्या है, मतलब आप बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं ना, वो 10 चीजों में अच्छे होते हैं, 10 चीजों में कर सकते, एवरेज होते हैं, लेकिन बेस्ट नहीं होते। लेकिन ये बंदा एक चीज में इतना बेस्ट हो सकता है, सबको सरपास कर सकता है ना, आगे जा सकता है, एक चीज में काफी आगे जा सकता है, तो वो भी तो अच्छा है। आपको हक नहीं होता उसको डम बोलने का, अपनी फील्ड का बादशाह है वो। हाँ। ये जो प्रोटेक्शन जो बताया, आप सोच रहे होंगे कि बच्चों में, बराबर ना। अभी मैं आपको एक केस बताता हूँ कि एक बंदा था, और वो ये था कॉन्ट्रैक्टर टाइप था, कॉन्ट्रैक्टर सब इधर उधर स्कूटर से इधर उधर जाना, सब काम करना, फैंटास्टिक अपनी लाइफ में उसने फैंटास्टिक सब काम किया। 50-60 की उम्र हो गई, रिटायर हो गया, फिर भी चालू था स्कूटर बेटर से सब इधर उधर जाना, सब करना, सब फैंटास्टिक। हुआ यूँ, एक बार स्कूटर का भयंकर एक्सीडेंट हो गया। एक्सीडेंट हो गया, पैर 2-4 हड्डियाँ टूटी, बहुत भयंकर, मरते मरते भाऊ बच गए। तो घर वालों ने बोला स्कूटर बेच दो, ये स्कूटर बेटर नहीं, आपको क्या जरूरत है कहाँ जाने की, चुप बैठो इधर। अच्छा ठीक है, बैठता हूँ। बोला वो थोड़ा नीचे जाके क्या चाहिए, अरे नहीं वो थोड़ा सा ये लेके आते, हाँ लेके आएगा, ये लेके। पूरा भयंकर प्रोटेक्शन चालू कर दिया, अरे वो बैठे बैठे बन गया बराटा, बैठे बैठे अभी उसको कहीं पर जाना, क्योंकि घर पे ऐसा होता है जब उम्र हो जाती है ज्यादा प्रोटेक्ट करते हैं। मतलब मैंने देखा हूँ उससे भी कई ज्यादा 10 साल बुढ़े हैं, लेकिन उनको घर में कोई प्रोटेक्ट नहीं कर रहा। वो अभी भी बाजार में जाते हैं, स्कूटर चलाते हैं, टैक्सी चलाता है, पैसे कमाता है, क्योंकि घर पे उसका बेटा काम नहीं कर रहा, इसी को करना है, तो वो बेचारा खींच रहा है गाड़ी। काफी बराटा का वैसे बन जाते हैं। नॉर्थ इंडिया से और प्रोटेक्शन से एक नॉर्थ इंडिया से एक फैमिली थी, तो उसमें जो बहू थी वो कैसे बराटा बन गई, मुझे पता नहीं कि पहले कैसे रही होगी, बट मुझे ऐसा लगता है एनवायरनमेंट ने उसको कैसे बना दिया। तो नॉर्थ इंडिया से मुंबई है, नॉर्थ इंडिया में थोड़ी सी फैमिली ट्रेडिशनल होती है, बहू को बाहर नहीं जाने दिया जाता, तो वो यहाँ पे आई और उसको माइग्रेन और टॉन्सिल्स और मेंस्ट्रुअल कुछ प्रॉब्लम थी। तो मैंने पूछा, सारी चीज़ें सब कुछ हो गया, दवा दिया, इट डिडंट एक्ट 2-3 बार, कुछ तो गड़बड़ है, आई एम मिसिंग समथिंग हियर।
तो बातचीत में थोड़ी सी शाय थी, ये मुझे समझ में आ रहा था। तो ऐसा हो गया, फॉलोअप में क्या हुआ कि फॉलोअप में दे वर लिविंग वेरी क्लोज बाय, क्लिनिक के पास में ही थे, तो ऑटो रिक्शा करके आ सकते हैं। तो वो जब भी आती थी, वो या तो हस्बैंड या तो फादर इन लॉ के साथ में आती थी, था बिल्कुल पास में ही, है ना। तो मैंने कहा ऐसा क्यों हो रहा है, हमेशा साथ में क्यों आ रही है वो, है ना। तो हस्बैंड जब आया तो मैंने उसको पूछा कि कुछ इनके स्वभाव के बारे में जरा फिर से बताइए मुझे। बहुत अच्छी है सर, मम्मी की केयर करती हैं, हमारी केयर करती हैं, सब घर का सब काम करती है, घर का सारा सबका काम करती हैं। तो मैंने कहा कि एक बात बताइए, ये हमेशा आप लोग के साथ में क्यों आती है? शाम को अकेले आ सकती हैं, दोपहर में आ सकती हैं अकेले, चलो शाम का मान लिया कि अंधेरा है। नहीं सर, वो थोड़ी सी इनको झिझक लगती है, अकेले नहीं जाना चाहती कहीं, वो बाहर स्पेशली कहीं अकेले नहीं जाना चाहती, तो हमको मेक श्योर करना पड़ता है कोई ना कोई साथ में जाए। तब मेरी थोड़ी घंटी बजी। तो मैंने उसको पूछा कि ये मम्मी की सेवा करती है अच्छे से? हाँ। तो खाना कैसा बनाती हैं? बोले सर अच्छा बनाती है। तो मैंने कहा एक बात बताइए कि अगर आपको कोई ऐसी चीज खानी जो उन्होंने अब तक नहीं बनाई है। सवाल देखो इसका, नालायक, ऐसे ऐसा बोली सर दिमाग होना चाहिए। सर नहीं वो ऐसा वो नहीं बना सकती है। क्यों? मैंने पूछा क्यों? नहीं सर, वो फिर वो थोड़ा वो घबरा जाती है अगर मैं ऐसा कुछ उसको पूछ लेता हूँ कि ये करो आज। अभी फॉर एग्जांपल मैंने एक बार उसको बोला था, इसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी, मेंस्ट्रुअल कॉलिंग हो रहा था, हमने कहा बगल में एक हॉस्पिटल है, चली जाओ वहाँ पे। नहीं गई सर वो। मैंने कहा यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स फ्रॉम पेरेंटल प्रोटेक्टिव एक्सेस प्रोटेक्टिव कंट्रोल जो है वो आ रहा है। तो वहाँ पे फिर साइलिशिया कैलकेरिया कार्ब और बराटा कार्ब, तो बराटा कार्ब वाज डिसाइडेड एंड शी रिकवर्ड। तो कैसा है, आप लोगों में कई सारे लोगों का अभी दिमाग में क्वेश्चन आता होगा, सर डोमिनेशन फिर क्या है ना। डोमिनेशन कुछ चीज़ ऐसी होती है जो पसंद नहीं होती, नहीं चाहिए होती है लेकिन होता है, और प्रोटेक्शन चीज़ ऐसी है जो चाहिए होती है। करेक्ट। तो कैलकेरिया कार्ब, बराटा कार्ब, ये स्पाइनलेस लोगों को इस प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है और उनको उसमें सही लगता है। आके बैठेंगे, बीवी बात कर रही है वही बात करेंगे, करने तो अच्छा चल रहा है, वही सही बता रही है वो, तो फिर आपको तक हाँ बताए ना, वही तकलीफ है। लेकिन अगर साइलिशिया को यहाँ पर कुछ लगता है कि इसने गलत बोला है, तो वो फर्म और बड़े माइल्ड शब्दों में, जैसा हम लोगों ने सिलिका में बताया आपको, अपोज करेगा। हाँ। लेकिन बराटा कार्ब चुपचाप बैठा हुआ है, क्योंकि जो मम्मी बोलेगी वो सही बोलेगी ना, क्रेडुलस है ना, और मम्मी के मैं अधीन हूँ। तो मम्मी को करने दो जो कर रही है। सो दैट इज बराटा कार्ब। आपको मेरी जो बुक है द केज बिफोर केज टेकिंग, उसमें मैंने बराटा कार्ब के काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स दिए, उस बुक में आप पढ़ सकते हो। बुक्स किसी ने लिखा कि अवेलेबल नहीं है, दिंडे सर की अभी रिप्रिंट होके आई जाएगी कुछ दिनों में। मयूर सर की बुक है, मेरी बुक है, अभी भी अवेलेबल है, आप चाहे तो उसको मंगा सकते हैं। और बुक्स पब्लिश होती रहेंगी और जैसे अवेलेबल होंगी यू कैन गेट। थोड़ा सब्र किया करो, होता है थोड़ा सा, है ना। एक बंदा है जिसको है ना रास्ते के किनारे वो कुछ काम कर रहा है, गटर के बाजू में कुछ कंक्रीट का काम कर रहे हैं 2-3 जन। तो वो रेत है ना, कचरा जो है ना, वो उस घमेले में भर के उसमें लेके गाड़ी में डालना है। तो वो क्या करता है ना, वहां से ना वो उसको उठाता है और फिर यहाँ पे जमा करता है, वहां से यहाँ पे जमा करता है और फिर यहाँ से गाड़ी में डालता है, जो कि डायरेक्टली डाल सकता है। तो ये वीडियो देखो तो आपको आइडिया आ जाएगी कि ये लोग है ना कैसे किस तरीके से सोचते हैं। मुझे एक और वीडियो याद आ रहा है, फोटो है, उस फोटो में क्या है, जो रोड के किनारे में व्हाइटनर डालते हैं ना, लाइन व्हाइट स्ट्रिप, तो व्हाइट स्ट्रिप ऐसे जा रही सीधे सीधे और बीच में एक जगह से ऐसे हो गई है, पेड़ है वहां पे, तो वहां पे पेड़ है। आप सोचो कौन कर सकता है ऐसा? नहीं वो उसमें ये कंटेक्स्ट है कि पेड़ को बचाना चाहिए। पेड़ को बचाना, पेड़ को नहीं काटना है। पेड़ को नहीं काटना, या दूसरा कॉन्टेक्स्ट मतलब यहाँ पे दवा की बात नहीं, लेकिन एक मैसेज की बात है कि बराटा कार्ब वैसे ही करेगा। हाँ, रूटीनिस्ट होता है। देखो कैसा ना, दुनिया है ना, टेक्नोलॉजी और दुनिया काफी फास्ट आगे बढ़ते रहती है, और ये बराटा को क्या है ना, प्रोटेक्ट करके घर में ना, जैसे एजेड लोग हैं उनको क्या होता है ना कि वो काम में जब ऑफिस जा रहे हैं तो वो रोज देखते हैं कुछ ना आजू बाजू में क्या हो रहा है। रिटायर होते तो बच्चे उनको बाहर कुछ लाने के लिए भी नहीं भेजते, और वो 5-10 साल में क्या होता है ना, 5 साल आपने उनको प्रोटेक्ट किया, 5 साल में दुनिया बहुत चेंज हो जाती है। बाहर सपोज उस 5 साल में
स्वाइप करने का नया तरीका आ गया, पेटीएम आ गया, ये आ गया, वो आ गया, तो इनको तो कुछ पता ही नहीं होता है और बाकी लोगों को सब कुछ पता होता है, तो फिर मालूम ही नहीं है क्योंकि ये वेल इन्फॉर्म नहीं है। फिर वॉकिंग ऑन नीज आ गए। हाँ, हम इतने छोटे, बाकी सब लोग इतने हाँ, और इनको आदत नहीं होती, क्यूरियोसिटी नहीं होती ना, ऐसे कि न्यूज चैनल देखे या न्यूज पेपर पढ़े। अभी जैसे कोविड में समझो, कोविड में एक वीडियो, वो भी तुमको लिंक देता हूँ, जैसे ना सैनिटाइजर दे रहे, आप लाइन से बैंक में जा रहे हो तो सैनिटाइजर सबको दिया जा रहा है, तो लाइन में खड़ा है तो ये बंदा आता है तो उसको सैनिटाइजर देता है, वो लेता है ऐसे तीर्थ प्रसाद। तो उसको मालूम ही नहीं है ना कुछ। ये अभी सारे एलिमेंट्स हमारे अंदर बराटाकार हम कब बनते हैं, कभी कभी ऐसा होता है कृष्णा को फेस करना पड़ता है कई बार कि अरे यार अपने को तो टेक्नोलॉजी पता ही नहीं है, पहले से यकीन कर लिया है, तो कहाँ से हम ईमेल किसी को करेंगे, कहाँ से हम जूम डाउनलोड करेंगे, तो बेटों से करवाती हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, प्लीज डोंट बिकम बराटाकार। आप सक्षम है करने के लिए, लेकिन आप अपने माइंड को बोलोगे कि मैं सक्षम नहीं हूँ तो आप नहीं है, और आप सक्षम है और जो प्रॉब्लम है उससे भिड़ो, उससे लड़ो, तभी जाके अकल आएगी, तभी जाके धार आएगी। अगर प्रोटेक्ट करोगे कि बेटा तो कर दे, बेटा अगर प्रोटेक्ट करने लग जाए तो बराटा के बराटा बन जाओगे। नहीं, ये बोलते हैं डर के आगे चीज है, डर के आगे जीत है, बराबर। तो आप अगर कोई चीज खुद से नहीं करते हो ना, आप खुद के अंदर वो क्यूरियोसिटी अगर आप पैदा नहीं करो, मैं खास करके ना सारे डॉक्टर्स को जो ये वीडियो देख रहे हैं ना, उनको बताना चाहता हूँ कि एक सिंपल चीज होती है, एकदम सिंपल चीज होती है। जैसे ना एक किसी का, सॉरी आप बुरा नहीं मानो, लेकिन किसी ने कमेंट डाल दिया, एक्चुअली अगर आप कंपेयर करोगे सारे वीडियोस के ऑडियोज, बाकी के वीडियोस के भी, दूसरे जो भी अपलोड करते हैं, हमारी ऑडियो क्वालिटी काफी अच्छी है, परफेक्ट। लेकिन फिर भी कुछ लोग ऐसे ना, उनमें क्यूरियोसिटी नहीं होती, जज वो कभी कंपेयर भी करते नहीं, दे सीधा कमेंट डाल देते हैं कि अरे ऑडियो नहीं आ रहा है, बल्कि ऑडियो काफी अच्छा है क्योंकि हम अभी इसके लिए माइक यूज करते हैं, तो ऑडियो अच्छा है, लेकिन उन्होंने कभी एक्सप्लोर करके देखा ही नहीं, कंपेयर करके देखा नहीं, दूसरे वीडियो का कितना है, इसका कितना है, करो, या तो हेडफोन लगाओ, कुछ करो, लैपटॉप का जो वॉल्यूम है उसको इंक्रीज करके देखो, या तो यूट्यूब टीवी पर लगा करके देखो, टीवी का वॉल्यूम इंक्रीज करके आप देख सकते, अलग अलग ऑप्शन ट्राई करो, क्यूरियस बनो। और बराटा का हमें नहीं बनना है, लेकिन मुझे ये बताना है कि आप लोग सब लोग, बहुत सारे लोग ऐसे ना कि जो सोचते हैं कि हम लोग डॉक्टर हैं, तो हम लोग क्यों ये लैपटॉप का क्यों सीखे, हम लोग ये जूम का क्यों सीखे, हम क्यों देखे, किसी का अगर रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, मैं ये टॉपिक निकला इसलिए बोल रहा हूँ, कुछ नहीं होता है, सीधा हमें फोन करेंगे, अरे हमको लिंक नहीं है, अरे हमको ये नहीं मिल रहा है। अरे आप खुद पहले ट्राई तो करो। आप अपने आप को अगर ऐसे ना सारी चीजों को एक्सपोज होने नहीं देंगे तो सीखेंगे कैसे? एग्जैक्ट। तो कुछ ना कुछ मात्रा में ना सारे लोग होते हैं, सारे लोगों में ये चीज आती है। अभी जैसे एक और एग्जांपल है छोटा सा, ऐसा हो सकता है कि हमने जो वीडियो बनाया है और इसमें जो स्लाइड्स डाली हैं, आप उतना ही बराटाकार पढ़ के छोड़ दोगे, प्लीज ऐसा मत करो यार। जो मास्टर्स ने लिखा है, हम पूरी चीज तो एक वीडियो में नहीं बना सकते ना, तो आप अपने से भी पढ़ाई करिए, अपने इनपुट्स डालिए और प्लीज कमेंट जरूर करिए, जिससे कि हम चीजों को और आपके लिए इजी कर सकें, क्योंकि अच्छा रहेगा कि कमेंट्स आते रहें और हम प्रयास करते रहें आपके प्रयासों हमें और बेहतर बनाने के लिए धन्यवाद। बेहतर। तो हमारे वीडियोस 3 नाइस मैन आपके खातिरदारी में हमेशा हाजिर रहेंगे। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, कमेंट करना मत भूलिएगा। बिल्कुल कमेंट करिए और मिलते हैं।